नर्मदे हर जय श्री राम। दोस्तों सभी लोगों को स्वागत है अपनी मैया जी की परिक्रमा में। अभी हम लोग देख सकते हैं बोट के पास पहुंच चुके हैं। ये अपनी यहाँ पर सागर पार करवाते हैं अपने बोट मैया जी की समंदर के अंदर मिलाव दिखाते हुए। और यहाँ पर एक दो नहीं पाँच बड़ी बड़ी बोट है और अभी लगभग 9 बजने आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर इसके नीचे जब तक जल बढ़ता नहीं है भाई तब तक बोट यहीं पर रुकेगी। और 9 बजे का समय मिला और आज है 11 नवंबर सॉरी और आज है 1 नवंबर। तो आप अभी लाइव अपडेट देख पा रहे हो यहाँ पर। और सारे परिक्रमावासी यहाँ पर इंतज़ार कर रहे थे कब बोट चालू होगी करके। ये देख सकते हो यहाँ पर ये सारे के सारे यहाँ पर वाहन से आए हुए हैं। परिक्रमावासी पीछे से आ रहे हैं पैदल से और यहाँ पर इंतज़ार चल रहा है। बस यहाँ पर बोट के नीचे जल बढ़ जाएगा। ये जैसे ही जल बढ़ेगा सारे बोट चालू हो जाएगी उस पार मिट्टी तले जाने के लिए।